जी हाँ, आपने ठीक सुना। पॉपिंग साउंड और क्रैकिंग साउंड। दिस इज नॉट द बॉर्न क्रैकिंग साउंड। अब ये पॉपिंग साउंड कैसे आता है? जब भी हम ऐसे नकल को या फिर ऐसे गर्दन को मचकोड़ देते हैं तो ये पॉपिंग साउंड क्यों आता है? हमारे बोन में दो जॉइंट के बीच में साइनोवियल फ्लूइड नाम का एक फ्लूइड होता है। जब वहां से गैस बबल पास होता है, मतलब रिलीज होता है, तब जो बबल पॉप होता है उसका ये साउंड है। अब ये बबल्स कौन से गैस से होता है? तो उसमें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसे गैस होते हैं। वो गैस रिलीज होने पे ये साउंड हमें सुनाई देता है कि ये